चलो चलो अपनी मछलियों के लिए पानी भर देता हूँ। अरे ये क्या, ये तो सारा पानी बह गया। चलो मम्मी जी का दिया हुआ सुदर्शन पेस्ट लगा कर देता हूँ। चलो चलो अब जल्दी से इसको लगा देता हूँ, नहीं तो मेरी मछलियाँ धूप के कारण मर जाएंगी, और अगर ये मछलियाँ मर गई तो मेरा लाखों का नुकसान हो जाएगा। अरे पप्पू बता, तू इतनी मेहनत करता है फिर भी तुझे कोई लाइक सब्सक्राइब नहीं करता, तू छोड़ दे ये सब काम। अरे नहीं नहीं दादाजी, ये लोग बहुत अच्छे हैं। दोस्तों जल्दी से वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर दो। अरे वाह, ये तो बनकर तैयार हो गया। चलो इसमें मछलियों को डाल देता हूँ। अरे वाह, ये तो अच्छे से तैर रही है। अरे अब मेरी मछलियाँ सुकून से रह सकती है और यह लीकेज भी नहीं कर रहा। और क्या आप लोगों को कमेंट करना आता है? प्लीज कमेंट में हाँ जरूर लिखें और इस फोटो के लिए लाइक करो।